हैदराबाद के रसूलपुरा इलाके के पाइगा कॉलोनी ईमान नगर में शदीद बारिश के बाद एक कार शोरूम में तकरीबन 4 फीट तक पानी दाखिल हो गया। इस अचानक सैलाब की वजह से शोरूम में काम करने वाले तकरीबन 30 मजदूर अंदर ही फंस गए। इमदादी टीमें मौके पर पहुंचकर रेस्क्यू कार्रवाई अंजाम देते हुए तमाम अफराद को बाहर निकाला।